अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, ये है हल्क बाइक। ये स्कूल तो जाता नहीं था, ये शुरू से ही नालायक था। तो ये जहाँ जाता है ये हर चीज़ की तोड़ फोड़ करता रहता है। अभी इसको ट्रेन का ड्राइवर बना दिया गया है। अभी जो इसका ट्रेन स्टेशन पे आने वाला है और ये ट्रेन का ड्राइविंग करता है। वो ट्रेन इसका लेट हो गया है तो इसने ये चाचे को गाड़ी से बाहर निकाला है, क्योंकि ये कहता चलो मैं पढ़ा तो नहीं हूँ लेकिन जो ट्रेन है, जो मुसाफिर हैं उनको उनके टाइम पे उनके घर पहुँचाऊँ। लेकिन ये है थोड़ा सा बदतमीज़ है, देखा होगा आपने। ये जो भाई अपना मर्सिडीज़ लेके जा रहा था, इसने उसको बदतमीज़ी से गाड़ी से नीचे गिराया और उसका अभी गाड़ी लेके जा रहा है। अभी वो बेचारा पुलिस में स्टेशन जाएगा, उधर जाके कंप्लेन करवाएगा। लेकिन ये गंदी नस्ल का उसका गाड़ी तोड़ फोड़ भी रहा है। ये देखो, ये बिजली का पोल भी खड़का दिया है इसने। अभी जो भी इसके रास्ते में दरख्त आएगा, ये देखो ये बाइक वाला जो है, ये बाइक वाले को भी साथ ले गया। अरे बाबा, देखो ये इसको बाइक वाले को भी सारा करके रख दिया है इसने। ये देखो इसका गाड़ी का स्पीड, मेरे ख्याल में इसके गाड़ी का स्पीड 180 के करीब है। ये देखो अभी इसका ट्रेन आने वाला है। अभी ये ट्रेन स्टेशन की तरफ भी जाएगा तो हर चीज़ को तोड़ता फोड़ता जाएगा। ये देखो, ये इसका इस बदतमीज़ का सबसे बड़ा मसला ये है, ये छलांगे बहुत लगाता है। ये देखो स्टेशन भी आधा तोड़ फोड़ दिया है। ये शेड बच गया है, ये ट्रेन वाला शेड बच गया है। ये देखो इसको भी तोड़ने की कोशिश कर रहा है। ये पटरी का भी नुकसान किया गंदी नस्ल का है कि बदतमीज़ है। ये देखो, ये ऊपर शेड के ऊपर खड़ा होकर ट्रेन को देख रहा है, क्योंकि इसको नज़र नहीं आ रही है। अभी जब तक ट्रेन नहीं आएगा ये छलांगा ही लगाता रहेगा। ये इसका असल जो मकसद है ना इसका, ये ऊपर छलांगे लगा लगा के देख रहा है कि ट्रेन कहाँ तक पहुँचा है। ये देखो जहाँ जहाँ जाएगा ये तोड़ फोड़ करता है। ये देखो ये पूरा स्टेशन तोड़ फोड़ के रख दिया। वो बदतमीज़ गंदे बच्चे, अभी तो आपका ट्रेन आ गया। अभी तो ट्रेन के ऊपर बैठ जाओ। ये देखो ट्रेन के ऊपर खड़ा हो गया, ट्रेन का भी नुकसान करेगा। ये देखो अभी इसका ट्रेन देखो, कितना नया ट्रेन गवर्नमेंट ने इसको लेके दिया। लेकिन आज मुसाफिर तो लगता सब सोया हुआ है, इस मुसाफिर तो कोई है नहीं, क्योंकि जिस गाड़ी पे ये बैठता है ना, इस गाड़ी पे फिर मुसाफिर कोई नहीं बैठता, क्योंकि ये ट्रेन बहुत स्पीड से चलाता है। ये देखो अंदर भी कोई सवारी नहीं है। ये देखो अभी ऐसा ऐसा ट्रेन चलाएगा, इसके बाद बहुत तेज़ ट्रेन चलाएगा। अच्छा देखें, ये इतना ख़तरनाक बंदा है ना। इसकी ट्रेन से कोई सवारी उतरी है ना, इसकी ट्रेन से कोई सवारी चढ़ी है। ये जब भी जाता है ऐसे खाली जाता है, खाली देख के आता है। पता नहीं ये माल गाड़ी भी नहीं है, लेकिन माल गाड़ी वाला सामान इसके अंदर रखते हैं, कोई गंदम वगैरह, चावल वगैरह, मछली वगैरह, ये सिर्फ वो ही लगता सप्लाई करता है सवारी। तो इसकी गाड़ी में बैठता कोई नहीं है, क्योंकि ये गाड़ी बहुत तेज़ चलाता है। ये देखो इसका गाड़ी का स्पीड देखो, रे बाबा कितना इसका गाड़ी का स्पीड है। ये देखो ये कोई 250-300 की स्पीड से जा रहा है। इसका गाड़ी इतना हैवी नहीं है लेकिन उसको स्पीड से लेके जाता है। ये